हेलो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे 25 जंगली जानवरों के नाम। तो आइए बच्चों, वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट है शेर। ये है शेर। शेर को इंग्लिश में लॉयन कहते हैं। लॉयन कहते हैं। बाघ। ये है बाघ। बाघ को इंग्लिश में टाइगर कहते हैं। टाइगर कहते हैं। हाथी। ये है हाथी। हाथी को इंग्लिश में एलिफेंट कहते हैं। तेंदुआ। ये है तेंदुआ। तेंदुआ को इंग्लिश में लिपार्ड कहते हैं। लिपार्ड कहते हैं। भालू। ये है भालू। भालू को इंग्लिश में बियर कहते हैं। बियर कहते हैं। भेड़िया। ये है भेड़िया। भेड़िया को इंग्लिश में वॉल्फ कहते हैं। वॉल्फ कहते हैं। लोमड़ी। ये है लोमड़ी। लोमड़ी को इंग्लिश में फॉक्स कहते हैं। फॉक्स कहते हैं। हिरण। ये है हिरण। हिरण को इंग्लिश में डियर कहते हैं। डियर कहते हैं। जेब्रा। ये है जेब्रा। जेब्रा को इंग्लिश में जेब्रा कहते हैं। जिराफ। ये है जिराफ। जिराफ को इंग्लिश में जिराफ कहते हैं। बंदर। ये है बंदर। बंदर को इंग्लिश में मंकी कहते हैं। मंकी कहते हैं। खरगोश। ये है खरगोश। खरगोश को इंग्लिश में रैबिट कहते हैं। रैबिट कहते हैं। ऊंट। ये है ऊंट। ऊंट को इंग्लिश में कैमल कहते हैं। घोड़ा। ये है घोड़ा। घोड़ा को इंग्लिश में हॉर्स कहते हैं। हॉर्स कहते हैं। गधा। ये है गधा। गधा को इंग्लिश में डंकी कहते हैं। डंकी कहते हैं। बकरी। ये है बकरी। बकरी को इंग्लिश में गॉट कहते हैं। गॉट कहते हैं। गाय। ये है गाय। गाय को इंग्लिश में काऊ कहते हैं। कुत्ता। ये है कुत्ता। कुत्ता को इंग्लिश में डॉग कहते हैं। डॉग कहते हैं। बिल्ली। ये है बिल्ली। बिल्ली को इंग्लिश में कैट कहते हैं। कैट कहते हैं। सुअर। ये है सुअर। सुअर को इंग्लिश में पिग कहते हैं। पिग कहते हैं। भेड़। ये है भेड़। भेड़ को इंग्लिश में सीप कहते हैं। सीप कहते हैं।